गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। काफ़ी दिनों से ऋषिकेश का प्लान हो रहा था बट समथिंग और द अदर केम अप सो इट कुडंट हैपन। फाइनली मैं यहाँ पे हूँ। मैं सुबह यहाँ 3 बजे आ गया था और मैं उस हॉस्टल में रुका हूँ। दे वर वेरी काइंड पीपल, दे गेव मी एन अर्ली चेक इन। आज यहाँ पे थोड़ा सा फॉग है तो सनराइज़ में कुछ देर हो सकती है या फिर हमें वो क्लियर व्यू ना दिखे, बट स्टिल हम बढ़ रहे हैं नीम बीच की तरफ। वहाँ से हम सनराइज़ देखेंगे। थोड़ी लेट हो गई है और इसी वजह से मुझे सनराइज़ बीच रोड पे कैप्चर करना पड़ा क्योंकि आई हैड अ कॉल और फिर मैं रास्ता भटक गया। लेकिन अभी सही रास्ता पता चल गया है और नीम बीच की तरफ बढ़ रहे हैं। लेट्स सी वहाँ पे क्या दिखता है। यहाँ पूरी तरह से धूप आ चुकी है, हवा बहुत अच्छी है और पानी की आवाज़ जो आ रही है ना, इट्स सूदिंग, इट्स वेरी सूदिंग। पीपल फ्रॉम एवरीवेयर दे कम टू दीज प्लेसेस जस्ट टू सीक पीस, जस्ट टू सीक पीस, नथिंग एल्स। A few moments later. पीछे से कुछ आवाज़ें आ रही है, लेट्स सी क्या हो रहा है। आई गेस दे प्लेइंग समथिंग। अरे कैमरा कुछ गंदा हो गया। हाँ अभी सही है। हाँ राइट, आओ चलो देखें क्या हो रहा है वहाँ पे। जल्दी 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 जल्दी। आंटी तो गुस्सा हो गई, भागो। तो कब से हो आप आंटी यहाँ पे? हम तो बेटा यहाँ हो गए, मेरे को 12-13 साल। 12-13 साल हो गए। हाँ। यहाँ बता रहे कभी बाहर जाने का मन करता है? अच्छा लगता है यहाँ, बहुत अच्छा। जैसे बेटा आके मैं ऐसी समझी जैसे अपने बेटा है। कभी बाहर गए हो वैसे? बाहर तो गई। कहाँ पर गए हो? बाहर ज़्यादा दूर नहीं गई, यहाँ गई ऋषिकेश, यहाँ हरिद्वार बस। अच्छा, पहले शांति तो है? शांति है, इतना शांति कहाँ है जितना यहाँ है बेटा। यहाँ शहर तो के लोग जगह जगह के बेटा आती हैं, बहुत मेरे को ऐसे समझे जैसे अम्मा से बात करते हैं। अम्मा हाँ बिल्कुल, मैगी तो बहुत अच्छी। हाँ, मेरी फोटो जो है सारी फेमस हो गया देशों देशों में। अच्छा। सारी बेटा मेरे फोटो यहाँ डेल करके ले जा देते। अच्छा। हाँ। तो खुशी होती है आपको? खुशी है मेरे को, खुशी। क्या नाम है आंटी आपका? सोनी देवी। सोनी देवी। हाँ।
like it's really good. Since when you are here in Rishikesh? How many days? Just over 2 weeks, like maybe 16 days or something so far. 16 days. And what's your plan? Absolutely no plan. Just gonna take it all as it comes, you know. You must have any plans to return back to Ireland? No plans. No plans. I mean, I might go back sometime. Not now. Yeah, I mean, I'm just here, you know. I don't need to go back. I don't need to be anywhere. And now I'm just traveling with a backpack. Gave my van away to my friend, gave away all my stuff, laptop, phone. Stuff that you don't need, you just carry around for what reason, you know? No reason at all. It's not only physical baggage, but it's mental baggage. हेलो फ्रेंड्स, शाम हो गई है और रिवर राफ्टिंग आज नहीं हो पाई जस्ट बिकॉज आई गॉट कॉट अप विथ समथिंग एंड इवेंचुअली आई गॉट लेट. पॉसिबली कल का ट्राई करेंगे. सो लेट द गुड थिंग्स हैपन. एंड आई मेट दिस गाय Tyrell. He was playing his Hawaiian all around the streets and I asked him if he can play for me and I'll get him a coffee. So he agreed to play for me and heading towards the hostel again. Day 2. Good morning friends. It's my day 2 in Rishikesh. It's a good morning today. अभी ब्रेकफास्ट करेंगे और फिर उसके बाद रिवर राफ्टिंग के लिए निकलेंगे और रिवर राफ्टिंग का मज़ा लेने के लिए तैयार हैं. तो लेट्स सी हाउ इट गोज़. For breakfast I bumped into this place called German Bakery. Yes, I know it's quite famous and पहाड़ों का व्यू मिल रहा है, ब्रेकफास्ट चल रहा है, सनलाइट आ रही है. It's a pure bliss. What else do we need? यहाँ मेन्यू में बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल है but what I tried is just a butter jam toast and a hot chocolate. So people enjoy the food with me. राफ्टिंग के लिए और हम शिवपुरी पहुंचने वाले हैं और वहीं से अपन राफ्टिंग स्टार्ट करेंगे. और हम लोग 16 किलोमीटर की राफ्टिंग करने वाले हैं विच विल टेक अराउंड. भैया कितना टाइम लेगी? 2.5 आवर्स में हम उसे कवर करेंगे. आई एम वेरी एक्साइटेड अबाउट इट. फर्स्ट टाइम ट्राई कर रहा हूँ. लेट्स सी हाउ इट गोज़. As you can see, we are getting ready for rafting. This is my crew. वो वाला बैक साइड है, ये वाला राइट साइड है और ये लेफ्ट साइड. पट्टी के ऊपर. ऑल द टाइम फिटिंग है. हाँ, इस पे टच नहीं होना है. ये इस पे लेग सपोर्ट के लिए होता है ये वाला ट्यूब. बॉडी को मूव करो. बॉडी वेट आउटसाइड प्लीज, नॉट इनसाइड. ये हमारा फर्स्ट रैपिड आ रहा है. इस रैपिड को बोलेंगे रिटर्न टू सेंटर. क्या बोलेंगे? टू सेंटर. चलिए फॉरवर्ड डाउन. ऐसा है, आपका वेट भी ज्यादा है. अगर गिर गए ना पानी ज्यादा पियोगे. अपना जैकेट्स और हेलमेट्स कंफर्टेबल फिट कर लीजिए प्लीज. नेक्स्ट रैप इज कॉल्ड रोलर कोस्टर. ओके. Oh fuck. Oh man.
जैसा आपने देखा कुछ देर पहले ही रिवर राफ्टिंग कंप्लीट करके आए हैं। कंप्लीट क्या करके आए हैं, पानी में डुबकियां लगाते हुए आए हैं। इट वाज अ स्ट्रेच ऑफ 16 किलोमीटर्स पूरे टीममेट्स के साथ। इतना मज़ा आया, पानी में गिर के मज़ा आया। जो लोग ऋषिकेश आ चुके होंगे और राफ्टिंग कर चुके होंगे, दे माइट बी नोइंग देयर कम्स अ पैच वेयर यू हैव 2 to 3 रैपिड्स कंटिन्यूसली। मेरे को भी नाम नहीं याद आ रहा, तो या आई फेल इन दैट वन। और ठीक है, राफ्टिंग के बाद हमने लंच किया और अब फिर से शाम को मार्केट में आ गए हैं देखने के लिए कि कुछ बचा है अपने लिए या नहीं। लेट्स सी व्हाट इट हैज़। Hello friends, it's now time to push myself off this place, but before that I want you to meet my rafting team जिनके साथ मैंने आज राफ्टिंग करी। There they are. Guys, आओ. Guys, introduce yourselves quickly. Hi dude, I'm Shishir from Bangalore. Hi, myself Manu from Jaipur. And they are buying some cool stuff. Bhai. Hi, Manish from Bombay. Okay, this is Manish from Bombay. Hello, I'm Aparna. And she was Aparna. और ये थी मेरी टीम आज की राफ्टिंग की। We had a lot of fun. We just nailed it. तो माई जर्नी टू ऋषिकेश कम्स टू एन एंड। यहाँ बहुत मज़ा आया, बहुत लोगों से मुलाकात हुई, रिवर राफ्टिंग का नया एक्सपीरियंस मिला, वाटरफॉल गए, थोड़ी बहुत ट्रैकिंग करी, सनराइज, सनसेट, द व्यू फ्रॉम लक्ष्मण झूला, एवरीथिंग हियर इज़ पीसफुल। टाइम टू गेट बैक होम। टायर्ड एज फक। Excuse me, भैया रोल मिलेगा क्या? I am the one, don't wait your time, don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the best, the sun will pop the clock to feed himself and family.